दिल उसको दिया है तो वही इसमें रहेगा। हम लोग अमानत में खयानत नहीं करते। क्या मोहब्बत के लिए कुछ खास दिन मखसूस होते हैं। ये वो नगमा है जो हर साज पे गाया नहीं जाता। आप बुलाएं हम ना आए, ऐसे तो हालात नहीं। एक जरा सा दिल टूटा है और तो कोई बात नहीं। मानी हजार मन्नतें, रद ना हुई बलाए दिल। दर्द और अड़ गया जूं जूं जी की दवाए दिल। मेरी तरह खुदा करे, मेरी तरह खुदा करे, तेरा भी किसी पे आए दिल। तू भी जिगर को थाम कर कहता फिरे कि हाय दिल हाय दिल। गैर की बातों का आखिर एतबार आ ही गया। मेरी जानिब से तेरे दिल में गुबार आ ही गया। जानता था बेवफा खा रहा है झूठी कसम, सादगी देखकर फिर भी एतबार आ ही गया। जी में था है हश्र, अब ना उनसे बोलेंगे कभी। बेवफा सामने आया तो प्यार आया। करोगे वफा करेंगे, जफा करोगे जफा करेंगे, सितम करोगे सितम करेंगे। हम आदमी हैं तुम्हारे जैसे, जो तुम करोगे वो हम करेंगे। तुझे है अपने सितम का मलाल वैसे ही, तुम्हें है अपने सितम का वबाल वैसे ही, मलाल वैसे ही। हमारे दोष पे सर था वबाल वैसे ही। चला था जिक्र जमाने की बेवफाई का, तो आ गया है तुम्हारा ख्याल। मैं रोकना ही नहीं चाहता था वार उसका, गिरी नहीं मेरे हाथों से ढाल वैसे ही। हम आ गए हैं तहे दाम तो नसीब अपना, वगरना उसने तो फेंका था जाल। हमें भी शौक न था दास्तां सुनाने का, फराज उसने भी पूछा था हाल वैसे ही। उसका अपना ही करिश्मा है, फसूं है यूं है। यूं तो कहने को सभी कहते हैं, यूं है यूं है। जैसे कोई दरे दिल पर हो सितादा कब से, एक साया न दरूं है न बरूं है यूं है। तुमने देखी ही नहीं दश्ते वफा की तस्वीर, नो के हर खार पे खतरे खूं है यूं है। और तुम मोहब्बत में कहाँ सूदो ज़ियान ले आए, इश्क का नाम खिरद है न जनू है यूं है। अब तुम आए हो मेरी जान तमाशा करने, अब तो दरिया में तला तुम न सकूं है यूं है। नासिहा तुझको खबर क्या कि मोहब्बत क्या है, रोज आ जाता है समझाता है यूं है यूं है। शायरी ताज़ा ज़मानों की है मैमार फराज, ये भी एक सिलसिला कुन फयकूं है यूं है। मतलब उसका ये है कि मेरी मुट्ठी से ये बालू सरक जाने को कहती है, मेरी मुट्ठी से ये बालू सरक जाने को कहती है, कि अब ये जिंदगी मुझसे भी थक जाने को कहती है।